तो फ्रेंड्स, मेरा वीडियो बनाने का यही मकसद है, अगर हमारे घर में जो भी हमारे इक्विपमेंट होते हैं उसमें छोटे बड़े फॉल्ट होते रहते हैं तो वो अपने आप हम खुद रिपेयर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। ठीक है, यही बनाने का मेरा मेन मकसद है। अगर कर सकते हैं तो अपने आप ही कर सकते हैं या फिर हमें बाहर देना पड़ेगा। ठीक है, तो ये अभी जो मेरा कंप्यूटर नहीं चल रहा तो अभी हम चेक करेंगे क्या इसमें फॉल्ट है। ठीक है, मैं अपने हिसाब से देखूंगा कि क्या अगर मैं खुद से रिपेयर कर सकता हूँ या नहीं कर सकता, या फिर मुझे बाहर ही देना पड़ेगा। ठीक है, तो वीडियो बनाने का मकसद ये हम छोटे बड़े जो भी हमारे घर के इक्विपमेंट है, इलेक्ट्रिकल इक्विपमेंट है, छोटे जो भी है, वो पहले तो अपने आप ही ट्राई कर सके कि खुद ही कैसे उसको सॉल्व कर सके। नहीं होता तो फिर हम उसको बाहर देंगे। ठीक है, तो यही हमारा मकसद है। तो आइए बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो ये मेरा पीसी है जो 1 या 2 हफ्ते से नहीं चल रहा, तो देखते हैं क्या इसमें फॉल्ट हो सकता है। ठीक है, तो इसको हम जो हमारा ये यूपीएस है उसको ऑन करते हैं। ठीक है, यूपीएस तो ऑन हो गया। ठीक है, यानी यूपीएस हमारा ओके। उसके बाद जो हमारा सीपीयू इसको ऑन करके देखते हैं। ये देखिए मैंने ऑन का बटन दबा, फिर भी कुछ नहीं हो रहा है। हमारी जो डिस्प्ले है ये नहीं ऑन हो रही। ठीक है, और ये जो मेरा सीपीयू उस पर भी कुछ इंडिकेशन नहीं है, रेड का कुछ भी ऑन ऑफ का बटन नहीं आ रहा, यानी मेरा पीसी जो है पावर ऑन करते ही वर्क नहीं कर रहा मेरा सीपीयू। तो अभी हम क्या करेंगे, इसको पहले बंद कर देते हैं। ठीक है, यूपीएस को, और ये जो मेरा सीपीयू को निकालते हैं। ऑलरेडी मैंने थोड़ा खोल के रखा है। ठीक है, तो इसमें चेक करेंगे। तो पहले क्या करना, आपको जितने भी ये वायर है सबको निकाल देना है। ठीक है, तो ये सब वायर पहले हम निकाल देते हैं। ठीक है, इस तरह से। ठीक है, इस तरह से पूरे सीपीयू के वायर निकाल दीजिए। ठीक है, क्योंकि पहले हमारा जो यूपीएस है वो तो ओके, तो हमें ये हमारा सीपीयू है जो वही हमें चेक करना पड़ेगा। ठीक है, तो इसमें पहले कौन कौन सी चीज़ें चेक करनी होती है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो ये जो हमारा सीपीयू और ये हमारा यूपीएस है, तो पहले जो प्रोसीजर है उसमें हम क्या चेक करेंगे, पहले जो हमारा जो ये हमारा यूपीएस उसको चेक करेंगे। ठीक है, ये हमारा यूपीएस ओके है नहीं है कि, यानी जिसके जो केबल लगा है, ये जो केबल, तो उसको हम पहले केबल को चेक करेंगे। ठीक है, यहाँ से हम निकाल देते हैं, और ये केबल चेक होने के बाद जो एसएमपीएस है, इसको एसएमपीएस बोलते हैं, तो वो हम चेक करेंगे। ठीक है, कि एसएमपीएस हमारा ओके या नहीं ओके। अगर ये भी ओके नहीं है तो उसके बाद हम क्या चेक करेंगे, जो रैम है, आप सब रैम को निकाल दीजिए, ठीक तरह से साफ़ करके चेक कर लीजिए। ठीक है, फिर भी आपका पीसी नहीं ऑन हो रहा है, उसके बाद हम चेक करेंगे। ये सीमोस बैटरी यहाँ पे लगी है नजीक, यहाँ से सीमोस बैटरी ये वाली, इसको निकाल के हम चेक करेंगे। ठीक है, फिर भी आपका सीपीयू ऑन नहीं हो रहा है, तो इसके बाद हम क्या करेंगे, तो ये यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे 4 पिन लगा हुआ है, ये जो एसएमपीएस का होता है, उसको हम ये ग्राउंड के साथ चेक करेंगे। शॉर्ट तो नहीं हो चुका है। ठीक है, वो हम चेक करेंगे। ठीक है, तो इतनी सारी चीज़ जो जितना भी हमने बताया ये सब हम पहले चेक करेंगे, स्टेप बाय स्टेप चेक करेंगे, और देखेंगे कि हमारा जो पीसी वो ऑन हो रहा है नहीं हो रहा है। ठीक है, तो पहले जो हम ये केबल के देख लेते हैं, तो ये मैं यहाँ से निकाल देता हूँ। ठीक है, तो ये जो केबल है जो यूपीएस में लगा था उसको कैसे चेक करना, तो हम इसको मल्टीमीटर की हेल्प से चेक करेंगे। तो पहले क्या करेंगे, मल्टीमीटर को हम कंटिन्यूटी पे सेट कर देंगे, यहाँ पे कंटिन्यूटी पे, और उसके बाद जो एक केबल है इसको इस तरह से रखते हैं। ठीक है, और एक प्रोट यहाँ पे रखेंगे, इसमें एक यहाँ पे लगा के चेक करेंगे। ठीक है, ये बीप का साउंडिंग आ रहा है, यहाँ पे नहीं आ रहा है, यहाँ पे नहीं आ रहा है, यानी ये वायर ओके है। ये इसके बाद दूसरे में यहाँ पे लगा के चेक करेंगे। ठीक है, यहाँ पे बीप का साउंडिंग आ रहा है, यानी जो हमारा केबल है ये वो ओके है। ठीक है, तो ये एक स्टेप हुआ केबल को चेक करने का। अगर फिर भी नहीं पता चला तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको एसी में 750 वोल्ट पे सेट करेंगे मल्टीमीटर को, और केबल को यहाँ पे पीछे से लगा देंगे इस तरह से। ठीक है, और स्विच को ऑन कर देंगे, और यहाँ पे हम इसमें सप्लाई चेक करेंगे कितना सप्लाई आ रहा है। ठीक है, ये हमने 750 वोल्टेज पे लगा दिया एसी पे, और इसमें हम चेक कर लेते हैं कितना आ रहा है। तो ये देख सकते हैं 245 वोल्टेज, 240 इतना तो वोल्टेज आ रहा है, यानी ये हमारा केबल वो ओके है। ठीक है, अभी इसको हम बंद कर देते हैं, यानी यूपीएस हमारा ओके हो चुका है। अभी हम जो हमारा ये एसएमपीएस है उसको चेक करेंगे। तो क्या करेंगे, जो ये हमारा मदरबोर्ड उसके में से जितने भी इसके कनेक्टर लगे उसको हम निकाल देंगे। तो पहला जो मेन कनेक्टर ये है, ये इसको निकालना हमें पहले यहाँ से, तो इसको हम यहाँ से निकाल देंगे, थोड़ा प्रेस करके निकालना पड़ेगा। ठीक है, ये पिन निकालेंगे। इसके बाद उसका दूसरा वायर जो लगा यहाँ पे हार्ड डिस्क में, तो उसको हम निकाल देंगे, इस तरह से प्रेस करके निकालना पड़ेगा। ठीक है, इस तरह से, और इसी तरह से यहाँ पे जो हमारा डीवीडी राइटर होगा वहाँ पे एक लगा होगा, तो वो भी हमें निकालना है। ठीक है, तो इतने वायर सब निकाल दिया, और ये एक वाला यहाँ पे, ये जो मैंने आपको पहले बताया 4 पिन है इसके, ये निकालना है। ठीक है, तो ये पूरे सब वायर हमने ये एसएमपीएस के निकाल दिया है। ठीक है, यह जो हमारा एसएमपीएस है। अभी इसको कैसे चेक करना है, तो जो ये आपका कनेक्टर है, ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो
जो यहाँ से इस तरह से देखो तो ग्रीन कलर का वायर दिखेगा आपको, तो ग्रीन और एक ब्लैक कलर का, इसके आगे भी ब्लैक कलर का। तो जो चौथे नंबर पर हमारा 1 2 3 4, चौथे नंबर पर ग्रीन कलर का वायर है और पाँचवें नंबर पर ब्लैक कलर का वायर, तो इसको हम शॉर्टिंग करेंगे। ठीक है, यानी कोई भी इस तरह से छोटा वायर ले लीजिए और इसको ठीक तरह से करके इसको शॉर्टिंग करना, और शॉर्ट करके हम चेक करेंगे, सप्लाई दें, फिर यहाँ पे सप्लाई देंगे तो ये अगर ऑन हो जाता है हमारा SMPS, हमारा ये पंखा घूमेगा SMPS का, तो हमारा SMPS ओके है। अगर नहीं घूमता है तो आपका SMPS ख़राब हो चुका है। ठीक है, तो यहाँ पे जो ग्रीन कलर का वायर देखा वहाँ पे हम लगाए चौथे नंबर पे टर्मिनल पे। ठीक है, और ये पाँचवें नंबर पर जो ब्लैक कलर का है उसको हम शॉर्टिंग कर देंगे इस तरह से। ठीक है, चौथा है पाँचवें नंबर को। अभी हम चेक करेंगे अगर सप्लाई देते हैं यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे ये दे सकते हैं, यहाँ पे इसको लगा देंगे इस तरह से। ठीक है, ऊपर तो ये हमने इस तरह शॉर्टिंग किया। अभी हम मेन स्विच को ऑन कर देख लेते हैं, UPS को ऑन करते हैं। ठीक है, ये हमारा फ़ैन घूम रहा है, यानी जो हमारा जो SMPS है ये देख सकते हैं घूम रहा है फ़ैन हमारा। तो जो हमारा, एक बार बंद कर देता हूँ तो आपको पता चलेगा। ये अभी हमने बंद कर दिया तो जो मैं फ़ैन घूम रहा है वो बंद हो जाएगा, थोड़ी देर में ये बंद हो गया, यानी जो हमारा SMPS है वो ओके है। ठीक है, ये फॉल्टी नहीं है। अगर ये फ़ैन नहीं घूमता तो हमारा SMPS ख़राब होता। ठीक है, तो इस तरह से हम SMPS को चेक कर सकते हैं। ठीक है, तो फिर भी मान लीजिए कि आपका जो PC है वो ऑन नहीं हो रहा, तो जैसे मैंने बताया दूसरा स्टेप है, जो यहाँ पे आपकी ये CMOS बैटरी लगी है उसको निकाल दीजिए इस तरह से, प्रेस करके, यहाँ से प्रेस करके निकालना है इसको। ठीक है, इसको निकाल दीजिए इस तरह से, और फिर क्या करेंगे, जो मेन स्विच है उसको 30 सेकंड के लिए बटन दबा के रखिए। ठीक है, उसको यहाँ से स्विच है ऑन स्टार्ट की बटन, उसको 30 सेकंड के लिए दबा के रखिए। ठीक है, 30 सेकंड के बाद फिर से सब वायर लगा के चेक कीजिए कि आपका PC ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जो अगर फिर इसको लगा दीजिए, फिर चेक कीजिए। ठीक है, इसको इस तरह से लगा देंगे, फिर ऑन करके चेक कीजिए कि ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है। फिर भी नहीं ऑन हो रहा है तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा कि जो ये हमारा SMPS का यहाँ पे आप देख सकते हो, ये आप 4 पिन देख सकते हो। ठीक है, लगी, उसको हम ग्राउंड के साथ चेक करेंगे, यानी ये मल्टीमीटर में हम यहाँ पे कंटिन्यूटी पे रखेंगे। ठीक है, यहाँ पे, और हम इसकी कंटिन्यूटी चेक करेंगे। तो यहाँ पे लगा देते हैं, और कैसे चेक करना है वो मैं आपको बता देता हूँ। एक पिन को हम यहाँ पे लगाएंगे, ये यहाँ पे इस तरह से। ठीक है, और बीप का साउंडिंग आना, 4 में से 2 में बीप का साउंडिंग आना चाहिए। देख सकते हैं यहाँ पे 4 है पिन, तो 4 पिन में से 2 पिन में बीप का साउंडिंग आना चाहिए, 2 में नहीं आना चाहिए। ठीक है, तो देख लेते हैं। तो ये बीप का साउंडिंग आ रहा है, एक में आ रहा है। अब दूसरा चेक करेंगे, अन्ना चीज़ बताओ, हाँ बता, हाँ मैंने। अब दूसरा यहाँ पे लगा के चेक करेंगे, देखा तुझे, तो यहाँ पे भी बीप का साउंडिंग आ रहा है। ठीक है, सेकंड में। अभी तीसरे पे लगा के चेक करते हैं, यहाँ पे नहीं आ रहा, और चौथे में लगा के चेक करते हैं, नहीं आ रहा। ठीक है, यानी जो 2 है, एक बार फिर से बता देता हूँ आपको ये। ठीक है, ये 2 पिन में हमारा बीप का साउंडिंग आ रहा है, 2 में नहीं आ रहा। यानी अगर चारों में बीप का साउंडिंग आता तो ये पूरा जो मदरबोर्ड है वो ये मदरबोर्ड को जो इतना सेक्शन है, ये वाला यहाँ पे देखिए, जो इतना सेक्शन है वो शॉर्ट हो चुका होगा। यानी जो यहाँ पे मॉसफेट लगे 1 2 3, ठीक है, जो मॉसफेट वो ख़राब हो चुके होंगे। ठीक है, कोई भी एक मॉसफेट ख़राब हो चुका, वो आपको चेक करना पड़ेगा। ठीक है, तो वो तो फिर आपको टेक्निकल पर्सन पे ही लेके जाना पड़ेगा। ठीक है, तो जितना मैंने आपको बताया, जितने स्टेप, उस स्टेप में अगर आपका PC ऑन हो जाता है तो ठीक है, नहीं होता तो फिर आप कोई भी टेक्निकल पर्सन है उसको बताएं, क्योंकि मुझे इतना ही पता है। मैंने नेट से, जो इंटरनेट से सर्फिंग किया, जितना भी मैंने ज़्यादा अपने नॉलेज के हिसाब से, तो इतनी प्रॉब्लम से शायद आपका जो कंप्यूटर है वो ऑन हो जाना चाहिए। अगर नहीं होता तो फिर आप कोई टेक्निकल पर्सन को बता दीजिए। ठीक है, पर इतनी जो बेसिक प्रोसीजर है उसको जान के आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।